बहुत जमाना पहले एक छोटे से गांव में जो सब्ज पहाड़ियों और घने जंगलों से घरा हुआ था, एक नदी बहती थी जो और सबसे अलग थी। दिन के वक्त वो सूरज की रोशनी में चांदी के शीशे की तरह चमकती, लेकिन रात को जब दुनिया खामोश हो जाती और आसमान पर सितारे जगमगाते तो ये नदी गाने लगती। उसकी आवाज़ जादुई थी, कभी लोरी की तरह नरमी से गंगनाती, कभी जमीन की पुरानी कहानियां सुनाती और कभी हंसी की तरह खुशी से बलबलाती। गांव के लोग उसके किनारे बैठकर उसके गीत सुनते और सुकून, खुशी और इत्मीनान महसूस करते। इन्हीं लोगों में एक तजस्सुस भरा लड़का रहता था जिसका नाम कावी था। उसकी आंखों में हैरत और दिल में महमजोई भरी हुई थी। कावी का एक बेहतरीन दोस्त भी था, एक शरारती मगर वफादार बंदर जिसका नाम मीलो था। हर रात ये दोनों चुपके से नदी के किनारे बैठते और उसके नगमे सुनते। कावी आंखें बंद करके कहता, ये लगता है जैसे नदी जिंदा है। मेलो हंसी से चहक कर अपने नन्हे हाथ बजाकर हामी भरता। मगर एक रात अजीब वाकया हुआ। सितारे निकल आए, झेंगर बोलने लगे, जगनू नाचने लगे, लेकिन नदी खामोश थी। ना कोई नगमा, ना कोई सरगोशी। कावी का दिल बैठ गया। ये क्यों नहीं गा रही? उसने सरगोशी की। मेलो ने सिर झुकाया, फिर अचानक उछलकर नीचे की तरफ इशारा किया, जैसे कह रहा हो, चलो देखते हैं। दोस्त नदी के किनारे किनारे चलने लगे। रास्ते में उन्होंने ऐसी चीजें देखीं जो पहले कभी न देखी थीं। पानी में गरे हुए मोटे टहने, सूखी पत्तियों के ढेर जो बहाव रोक रहे थे, और लोगों की फेंकी हुई चीजें, टूटे हुए बर्तन, पुराने कपड़ों के टुकड़े और किनारे पर छोड़े गए जाल। कावी ने अफसोस से कहा, नदी गा नहीं सकती, उसकी आवाज कैद है। मीलू ने कावी का कपड़ा खींचा और तेज आवाज में चहकने लगा। वो ठीक कह रहा था, नदी मदद के लिए पुकार रही थी। चुनांचा दोनों ने काम शुरू किया। कावी पानी में उतरा और भारी टहनियां बाहर निकालने लगा। मीलो किनारे पर दौड़ता, बीलों को खींचकर अलग करता और अपने छोटे हाथों से जाल समेटकर दौड़ फेंकता। दोनों ने कुचरा ढेरों में जमा किया, कुछ दफन कर दिया और टूटी फूटी चीजों को दौड़ फेंक दिया। काम मुश्किल था। कावी के बाजू दुखने लगे और मीलो थक गया, लेकिन हर बार जब वो कोई रुकावट साफ करते तो पानी जरा हल्का, जरा आजाद बहने लगता। और फिर जब सूरज की पहली किरणें आसमान को सुनहरी करने लगें, एक अजीब व खूबसूरत मंजर सामने आया। नदी ने एक लंबी सांस ली, जैसे कोई अपनी खोई हुई आवाज वापस पा रहा हो। आहिस्ता आहिस्ता उसकी सरगोशी अभरी, फिर वो गंगनाई और फिर खुशी से नगमा गा उठी। इसकी धन पहले से ज्यादा रोशन और हुसैन थी। कावी खुशी से हंसने लगा। ये फिर से गा रही है। मेलो ने नाचते हुए तालियां बजाएं और खुशी से चहकने लगा।